कैसे हो आप लोग? आशा है बढ़िया होगे। जय श्री राम। और देख सकते हो गाड़ी कितनी गंदी हो रही है और मैं जा रहा हूँ इसकी सर्विस करवाने के बाद ये निकल। इस दुकान के जो ओनर हैं वो बैठे हुए हैं सामने। ठीक है, भाई के पास आओ, भाई बेस्ट सर्विस देते हैं भाई, एक नंबर। वो भी 550 रुपये में। बाकी सारा आपको वीडियो बना के मैंने दिखाया है और आप देखो भाई। और यहाँ की जो लोकेशन है मैं करंट बता दूंगा। ठीक है, और देख सकते हो गाड़ी कितनी गंदी हो रही है और मैं जा रहा हूँ इसकी सर्विस करवाने के बाद ये निकल। तो भाई मैं आ चुका हूँ भाई, बाइक को लगा रहे हैं साइड में। ठीक है, तो अपनी रानी अब तैयार होगी। हम तो हो गए और उसके भी टाइम, अब उसका भी हो गया टाइम तैयार होने का। पहले नहाएगी धोएगी सही से, फिर हमें ले। भाई किसी ने एक ना सही बात बोली है कि छोटा पैकेट बड़ा धमाका। छोटी सी दुकान है और धमाका देखो कितना बड़ा कर रहे हैं यार। ठीक है, ए चल कर जा पर से हां क्या गाड़िया के करो रे गिल के तोर बाऊ एक रे हां गर्मी के नहीं उतर अच्छा रगड़ा बनाई ले जिगर से पिया, जिगर में बढ़िया आ गए। आप देख सकते हो ये रहा 900 ml। ये लो भाई। और भाइयों मैं किसी को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, ना मैं किसी को कुछ कर रहा हूँ। ठीक है, मैं सिर्फ अपनी बाइक की सर्विस करवाना आया था, तो मेरे को ये सर्विस अच्छी लगी, तो इसी पर्पज़ पे ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, अब भाई मेरी बाइक में से थोड़ा सा फ्यूल निकालेंगे, उसके बाद ये चैन साफ़ करेंगे। जो चैन में इतना डस्ट हो रहा है, अभी मैंने कवर में भी दिखाया था आपको डस्ट कितना था। ठीक है।
भाई देखो एक एक पार्ट अलग अलग साफ करे जा रहे हैं इसके, ठीक है। तो चैन कवर, बेस्ट सर्विस है भाई। तो ठीक है गाइस, ये वीडियो मैं अभी यहीं समाप्त करता हूँ, यहीं ख़त्म करता हूँ। और बाकी जब ये पॉलिश वगैरह लग जाएगी तो एक छोटा सा क्लिप उसका बना दूँगा। और भाई मेरे हिसाब से ठीक है, एक बार भाई आप आओ यहाँ पे। भाई मैं बार बार इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि मैं इस दुकान को प्रमोट कर रहा हूँ या कुछ कर रहा हूँ। भाई मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप लोगों को 550 रुपये में इतनी बेस्ट और इतनी अच्छी सर्विस मिल रही है यार। द्वारका के, अगर द्वारका से आ रहे हो तो आपके लोकेशन से द्वारका जो है, द्वारका सेक्टर 3 से अगर आप आ रहे हो तो 1 किलोमीटर की डिस्टेंस है। नवादा से आ रहे हो तो 1.5 से 2 किलोमीटर का डिस्टेंस है बस। और राजापुरी से आ रहे हो तो भाई वो भी 1.5 से 2 किलोमीटर का डिस्टेंस है, ज़्यादा नहीं है भाई मेरे। भाई देख लो भाई, चमक गई ना रानी, एकदम शाइनिंग मार रही है यार, खुश हो गई। मतलब जिंदगी है यार, रानी है यार, चमका के रखना ही है इसको। पहले ऐसी थी और अब लग रही है ना जैसे शोरूम में से निकल के आई हूँ। देख लो भाई, थोड़ा सा बता दो मेरे यूट्यूबर फैमिली को, ठीक है। तो भाई आप बताना कि भाई यहाँ की सर्विस कैसी है कैसी नहीं है। सर्विस भैया बढ़िया करते हैं, काम में कोई शिकायत नहीं मिलेगी। बाकी आप देख भी रहे हो इस वीडियो को देख के, एक बार फिर आना, ठीक है। गाड़ी लेके आना, चेक करना, जो भी कोई दिक्कत नहीं, शिकायत नहीं मिलेगी। भाई जी पूरी वीडियो आप देखना भाई, ये सिर्फ सर्विस करवाई है मैंने। और भाई जब गाड़ी अगर बिगड़ जाती, कुछ होता है तो भाई आप देख लेना भाई। मेरे हिसाब से तो मेरे को सही लगा, और भाई से आके ज़रूर मिलना, ठीक है। और भाई 550 रुपये में भाई इससे बढ़िया सर्विस मैंने आज तक कहीं नहीं देखी भाई। एक एक पार्ट बंदे ने खोल के भाई, धूल मिट्टी हटा के भाई, किसी ने, मैंने आज तक किसी भी मिस्त्री के पास, मैं इससे पहले मेरे पास दूसरी बाइक थी उसमें भी था, ऐसा कुछ मैंने कभी नहीं देखा जो यहाँ पे आके मेरे को दिख रहा है। भाई कहते हैं भाई छोटी दुकान है, इसका मतलब ये नहीं है कि भाई उसमें काम नहीं है, वो नहीं है भाई, बंदे सही नहीं है। तो भाई इस चीज़ से घबराना मत, ओके भैया।